So good afternoon everyone. I am Siddharth Sharma and topic for my presentation is cough. So as we all know, cough is a symptom usually seen in disease related with respiratory system, and cough is a symptom which shouldn't be taken lightly because ये cough जब होता है एक symptom के रूप में होता है तो it speaks a lot about कौन सा disease हो सकता है. So cough can take us to a numeral diagnosis कि कुछ भी हो सकता है. So we have to take this symptom very seriously. Now if we go by the definition of the cough is a normal physiology or let's say reflex of the body to expel out the foreign substances which is irritating our respiratory system or let's say GI system. A part of GI system, esophagus, pharynx, larynx, अगर वहाँ पे कोई भी foreign matter आके irritate कर रहा है तो हमारा body expel करने का try करेगा and that response is known as cough. Cough is an explosive expiration that provides a normal protective mechanism for clearing the tracheobronchial tree for secretion and foreign material which is associated with the characteristics sound. Now cough can be voluntary, वो voluntary भी हो सकता है, हम अपने आप करवा भी सकते हैं and it can also be involuntary. Voluntary कब होता है जब हमारा कोई भी foreign materials हमारा ये ओसोफेजियल लाइनिंग या लैरिंक्स फेरिंक्स में इरिटेट करता है तो वी ट्राई टू एक्सपेल इट आउट थ्रू कफिंग. तो ये क्या हुआ, वॉलेंट्री हुआ. और इनवॉलेंट्री कब होता है जब कोई भी इन्फेक्शन वगैरह हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर डैमेज कर रहा है या कुछ भी ऑब्स्ट्रक्शन लेकर आ रहा है तब हमारा बॉडी इनवॉलेंट्री उसको एक्सपेल आउट करने का ट्राई करता है. सो दैट बिकम्स इनवॉलेंट्री कफिंग. सो इट हैपेंस इन अ बोथ वे, वॉलेंट्री एंड इनवॉलेंट्री. नाउ components of cough reflex. Before understanding the physiology of cough, let's understand क्या क्या होता है जो cough reflex initiate करता है. So at first is cough receptors. कोई भी physiology initiate होने के लिए we need a receptor जो brain को message भेजे कि ये होना है. So in this case also we have cough receptors, which are very rapidly adapting receptors. कुछ भी foreign matter आता है तो वो rapidly adapt करता है, which is present in pharynx, trachea, bronchi, bronchioles. So it's present all over the respiratory tract and esophageal tract. And the next component is afferent nerve. अब अगर at first receptor recepts the stimulus की कुछ foreign matter आया है, उसके बाद that signal has to be sent to the brain. So this afferent nerve does the work, and afferent nerve consists of vagus nerve and glossopharyngeal nerve. So ये दो nerve वो information receptor से brain तक ले जाते हैं. अब brain में कहाँ ले जाना है, एक center भी तो होना चाहिए ले जाने के लिए. So the centers are cough centers in the brain, which is also known as nucleus tractus solitarius. ये medulla में होता है और ये recept करता है signals from the afferent nerve. After the centers recept, अभी उनको analyze करने के बाद they have to send back signal to the receptor muscle ताकि वो cough initiate करे. And this work is done again by vagus and phrenic nerve or other spinal motor nerve. तो ये brain से फिर कहाँ पे cough initiate करवाना है वहाँ पे signal ले जाता है. And the last is effector muscles, means कहाँ पे cough generate होना है, मतलब किस जगह से foreign material को expel out करना है, ये effector muscles होता है. So ये glottis and like pharynx बहुत सारे जगह में होता है effector muscles. Now let us understand cough reflex. Cough reflex में क्या होता है, जैसे मैंने बताया at first cough reflex is initiated. वो chemical भी हो सकता है foreign matter और mechanical भी हो सकता है. So it can be both type of stimuli, chemical as well as mechanical. That reflex is carried by C-type or type 1 fiber. वो pharynx, larynx and large airways से type 1 fiber और C-type fiber ले जाता है medulla पे information की कुछ foreign matter आया है. After that वो afferent through vagus nerve brain में चला जाता है. Now before understanding the physiology of cough, like थोड़ा मैं briefly बताना चाहता हूँ what happens when we cough. So आप सबने experience किया होगा, like whenever we are trying to cough, at first we inhale a whole like huge amount of air. कफ करने से पहले हम पहले लंबा सांस लेते हैं, inhalation करते हैं. क्यों लेते हैं? Because to expel out foreign material we should have enough amount of air, right? कि हम expel out कर सके foreign material को. अगर हमारे पास इतना air ही नहीं है lungs में तो कैसे expel होगा? So at first we inhale a huge amount of air, at least 2.5 liters of air हम inhale करते हैं कफ करने से पहले. उसके बाद जब हम inhale करते हैं तो हमारा glottis and epiglottis get shut down. जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं हमने इनहेल किया, उसके बाद glottis and epiglottis get shut down. वो बंद होने के बाद क्या होता है, एक ट्रैकिया नोज और लंग्स के बीच में एक जो कनेक्शन है पाइप जैसा ट्रैकिया वो बंद हो जाता है. उसके बाद लंग्स में नेगेटिव एयर प्रेशर होता है. नेगेटिव एयर प्रेशर
होने के बाद क्या होता है, वो एयर बाहर आने का ट्राई करता है, एक्सपेल आउट होने का ट्राई करता है, और हमारा वो ग्लोटिस तो बंद है, एयर तो बाहर नहीं आ सकता है। इसीलिए उसके बाद अब आता है डायफ्राम का काम। After the glottis and epiglottis gets closed down, our diaphragm and other intercostal muscles or chest muscles, they contract rapidly so that air is expelled out forcefully. और जब ये ऐसा होता है, जो forcefully जब एयर एक्सपेल होने वाला होता है, तो ग्लोटिस अचानक से खुल जाता है सडनली, और वो सडनली खुलने के कारण एयर बहुत प्रेशर से बाहर निकलता है, एंड ऑल द फॉरेन मटेरियल्स व्हिच आर इरिटेटिंग आवर लाइनिंग गेट्स एक्सपेल्ड आउट. सो दिस इज द नॉर्मल फिजियोलॉजी ऑफ द कफ. नाउ हियर इज द फ्लो चार्ट. डायफ्राम पहले इंस्पायर करेंगे, उसके बाद डायफ्राम एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होता है, कॉन्ट्रैक्ट होने के कारण एक नेगेटिव प्रेशर बनाता है अराउंड द लंग्स. उसके बाद एयर लंग्स के अंदर रश करना शुरू करता है, एब्डोमिनल मसल्स भी कॉन्ट्रैक्ट करता है, उसके कारण क्या होता है, प्रेशर इंक्रीज हो जाता है लंग्स के अंदर. उसके बाद सडनली ग्लोटिस ओपन हो जाता है, 100 मिलीमीटर पर सेकेंड के स्पीड में वो ग्लोटिस ओपन होता है. उसके कारण जब एयर प्रेशर से बाहर निकलता है तो इट क्लियर्स आउट इरिटेंट्स अटैच्ड टू द रेस्पिरेटरी लाइनिंग. सो दिस इज द मैकेनिज्म ऑफ कफ. नाउ लेट्स क्लासिफाई कफ. कफ कैन बी ऑफ 3 टाइप्स: acute cough, subacute cough and chronic cough. Acute cough किसको बोला जाता है? If the cough is persisting till 3 weeks, like maximum of 3 weeks, and 3 weeks से ज़्यादा नहीं हो रहा है तो it's a acute cough. अगर 3 weeks से ज़्यादा हो रहा है and 8 weeks से कम, so it is subacute cough. And अगर cough is persisting more than 8 weeks, then it is called chronic cough. But here what we need to understand is acute cough अगर हमको cough experience हो रहा है सिर्फ 2 वीक के लिए, तो we should not go on a judgment that it's a acute cough, क्योंकि वो prolong भी हो सकता है, we don't know ना बाद में क्या हो सकता है. So we should always go by associative symptoms कि cough के साथ क्या हो रहा है, fever हो रहा है या body pain हो रहा है. So we should always see associative symptoms also. सिर्फ cough को देखकर we cannot make a diagnosis. Now acute cough जो maximum 3 weeks के होता है, वो क्या क्या कारण से हो सकता है? Upper respiratory infections, कोई भी normal sinusitis या कोई भी नॉर्मल इन्फेक्शन जो हमारा अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में होता है उसके कारण हो सकता है. अनदर इज निमोनिया. वी नो पल्मोनरी एम्बोलिज्म. दिस मींस ब्रोंकियल्स वगैरह में व्हेन ब्लड क्लॉट ऑब्स्ट्रक्ट करता है तो इसको ये बोलते हैं. एंड अनदर इज कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर, व्हिच मींस हार्ट इज नॉट एबल टू पंप ब्लड नाइसली. सो इस कारण भी हमें एक्यूट कफ एक्सपीरियंस हो सकता है. अनदर इज सब एक्यूट कफ व्हिच परसिस्ट फ्रॉम 3 weeks to 8 weeks. This can be due to post infectious, कुछ भी इन्फेक्शन पहले कुछ भी इन्फेक्शन हुआ था बॉडी में उसके कारण हो सकता है. पोस्ट नेजल ड्रिप, which means कभी कभी ऐसा होता है ना नाक में हमें मतलब कोल्ड होते वक्त गले में भी we can feel the mucus, so that's called post nasal drip, वो थ्रोट पे आ जाता है. उसके बाद pertussis, this we are going to discuss it like for the slide में, and tuberculosis and chlamydia infection. So in number of infections में भी ये हो सकता है. And another is chronic cough, mostly seen in COPD, post-nasal drip, and smoking. ये chronic cough maximum हमें smokers में दिखाई देता है. Now cough, why cough is important? Because ये हमें बहुत सारे diagnosis को कम करवा सकता है. Like we can go in a direction कि क्या हुआ है अगर if you are able to assess cough nicely. So while assessing cough, some things which are to be taken, like चीजें जो important है उसका frequency कि कितना हो रहा है, इंटरमीडिएट हो रहा है या दिन भर हो रहा है या गैप हो रहा है. दिस थिंग्स आर टू बी नोटेड. सिवियरिटी मतलब सिर्फ सुबह हो रहा है या कभी कोई स्पेसिफिक सीजन में हो रहा है या कोई एक फैक्टर से है ना जिसमें एग्रीवेट हो रहा है, तो ये सिवियरिटी भी देखना है कि किस चीज से वो ज्यादा हो रहा है या कौन सा सीजन में ज्यादा हो रहा है. अनदर इज कैरेक्टर, ड्राई हो रहा है या स्प्यूटम भी प्रोड्यूस हो रहा है. वी शुड आल्सो सी दोस थिंग्स. एंड एसोसिएटेड सिम्टम्स लाइक चेस्ट पेन हो रहा है, फीवर, दिस ऑल आर एसोसिएटेड सिम्टम्स. If cough chest pain के साथ है तो we can go on a diagnosis for COPD. If cough is coming with fever at night, we can go for the diagnosis of tuberculosis. So associated symptoms are also very important. And another is triggering factor. कब ट्रिगर हो रहा है, जैसे अगर हम कभी वर्क प्लेस में जा रहे हैं तब ट्रिगर हो रहा है तो we can go for the diagnosis of pneumoconiosis. And अगर cough उठते वक्त हो रहा है तो सोते वक्त हो रहा है तो there is a disease known as PND, जिसमें लोग को रात सोने के बाद 1-2 घंटे के बाद बहुत ज्यादा खांसी होता है एंड दे हैव टू सिट अपराइट सो दैट उनको आराम मिले. सो बाय सीइंग लाइक क्या ट्रिगर करता है, वी कैन गो ऑन अ डायग्नोसिस. उसके बाद स्प्यूटम जनरेट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और सिगरेट स्मोकर है या नहीं. सिगरेट स्मोकर है तो
बहुत सारे चांसेस हो सकते हैं लंग कैंसर वगैरह के लिए, एंड अदर थिंग्स लाइक स्मेल एंड अदर थिंग्स वी हैव टू टेक इन ग्रांटेड. कफ नाउ, ड्राई कफ कब होता है? Dry cough is mostly seen in GERD, which you all know it's a gastroesophageal reflux disease, most commonly seen in this type of system. दूसरा कब होता है? जब अगर कोई ये ACE और ARB मेडिकेशन में, ACE मतलब एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम एक होता है हमारा बॉडी में, वो क्या करता है? एंजियोटेंसिन एक ऐसा एंजाइम है जो अगर हाइपोटेंशन में अगर हमारा ब्लड शुगर लेवल, ब्लड प्रेशर कम हो रहा है तो ये पूरा किडनी का एक मैकेनिज्म है, ये एंजियोटेंसिन रिलीज करता है और हमारा अगेन वो ब्लड प्रेशर जो लो होता है उसको फिर रिस्टोर करता है नॉर्मली. तो अगर हम इसको ब्लॉक करने के लिए हम कब लेते हैं? हाइपरटेंशन के केस में, ताकि वो और हाइपरटेंशन क्रिएट ना करें. सो इफ यू आर टेकिंग मेडिकेशंस लाइक ACE, ARB, देन ड्राई कफ हो सकता है. और प्लूरल डिजीजेस और ILD में भी हो सकता है. ILD मींस इंटरस्टिशियल लंग डिजीज, लंग का इंटरस्टिशियल स्पेस में अगर कुछ इफ्यूजन वगैरह हो रहा है तब ये ड्राई कफ हो सकता है. अनदर इज प्रोडक्टिव कफ. प्रोडक्टिव कफ मींस जिसमें एक एक्सपेक्टोरेट क्रिएट हो रहा है, स्प्यूटम बन रहा है. एंड इफ देयर इज प्रोडक्टिव कफ वी कैन गो फॉर द डायग्नोसिस ऑफ ट्यूबरकुलोसिस एंड निमोनिया. अनदर इज बार्किंग कफ. बार्किंग कफ मतलब हम वो बोलते हैं ना कुत्ते वाला खांसी, दैट्स बार्किंग कफ. और ये किस में हो सकता है? लेरेंजियल इन्फ्लेमेशन एंड इन्फेक्शन और ट्यूमर, अगर कोई भी रेस्पिरेटरी सिस्टम में ट्यूमर हो या इन्फेक्शन हो तो इट्स अ बार्किंग कफ. एंड बोवाइन कफ. और दिस बोवाइन कफ मींस आपने कभी सुना होगा कि इसमें कफ होता है पर आवाज नहीं आता, जैसे वी कफ बट साउंड ऑफ द कफ वी कैन नॉट हियर. सो दैट्स बोवाइन कफ. ये कब होता है? जब लैरिंजियल नर्व इन्वॉल्वमेंट होता है लंग कैंसर में, तब बोवाइन कफ होता है. वी कफ बट साउंड नहीं आता है कफ करने का. अनदर इज whooping cough. whooping cough ज्यादातर इट इज सीन इन इन्फेंट्स, लाइक बच्चों में होता है ना खांसते वक्त जोर जोर से सांस लेते हुए कफ करते हैं इसे करके जोर जोर से सांस लेते हुए कफ करते हैं, दैट्स whooping cough. ये ब्रोडिटेला परक्यूसिस के कारण होता है. अनदर इज नॉक्टर्नल कफ. ये नॉक्टर्नल कफ होता है मतलब आस्थमा. जैसे नॉक्टर्नल मतलब कब होता है? सुबह हो रहा है या शाम को हो रहा है. तो आस्थमा में और COPD में ज्यादा सुबह होता है, तो ये नॉक्टर्नल कफ है. और मैंने अभी जैसे बोला था PND स्टैंड्स फॉर एग्जाम्पल नॉक्टर्नल डिस्निया. इट मींस रात को पेशेंट जब सोता है तो उसको अचानक से 1-2 घंटे बाद खांसी आता है और it is relieved by sitting in an upright position. So after इसका कब हो रहा है ये देखकर भी हम एक डायग्नोसिस बना सकते हैं. दूसरा इज एग्रीवेट्स विद पोजीशन. कौन सा पोजीशन में कफ एग्रीवेट हो रहा है उससे भी बहुत सारी चीजें हम पता कर सकते हैं. जैसे अगर हम बैठते हुए इट्स रिलीविंग, देन इट कैन बी PND. ब्रोंकिटाइटिस में सुबह होता है. लंग एब्सिस में भी जब लंग एब्सिस में सोते वक्त थोड़ा आराम मिलता है. And cough during swallowing. Agar if you are coughing while swallowing, then we can go for a diagnosis of neuromuscular disease of oropharynx. Aggravating factor and relieving factor like cough. अब GERD में जो कफ होता है वो पोस्ट मील, खाना खाने के बाद ज्यादा इनिशिएट होता है. खाना खाने के बाद ये टाइप ऑफ कफ ज्यादा एग्रेसिव होता है. एंड अनदर इज कोल्ड इंड्यूस्ड MDI. MDI मींस मेट्रिक डोज इनहेलर, मतलब मीटर डोज इनहेलर, सॉरी. तो अगर ये जो अस्थमा वाले लेते हैं ना, वो लेने से अगर रिलीव हो रहा है या कुछ कोल्ड इंड्यूस करने से रिलीव हो रहा है, तो वी कैन गो फॉर assumption that the patient might have asthma or COPD. Now, the color of the cough also speaks a lot about disease. Like if the color of the sputum is green or yellow, we can think of infections, like the patient might have infections. If the color of the cough is black, then the patient might have pneumoconiosis. If the color is rusty, the patient might have pneumococcal pneumonia. If the cough is red colored jelly, then ये Klebsiella ऐसा कुछ है. It's actually a disease of intestine, पर वो intestine से सब body में फैल जाता है और lungs में पहुंच जाता है, and it can create like वो pneumonia जैसा ही symptom दिखाता है. So इस कंडीशन में रेड करेंट जेली टाइप का कफ होता है. जो है एनकोवी सॉस, ये एम्बोइक लिवर एब्सिस में दिखाया जाता है. अनदर इज सीरस कफ. ब्रोंकियल कार्सिनोमा मतलब कैंसर और पल्मोनरी एडिमा में वी कैन सी दिस. एंड म्यूकोइड मतलब बहुत म्यूकस फुल ऑफ कफ, COPD और अस्थमा में दिखाई देता है. ना कफ को एसेस करते वक्त क्या क्या देखना चाहिए? फीवर. अगर फीवर है तो कुछ इन्फेक्शन अभी भी चल रहा है, वी कैन गो फॉर दैट असम्पशन. SOB मतलब शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ. अगर कफ विद शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है तो कुछ
रेस्पिरेटरी डिजीज हो सकता है, नोइजी ब्रीदिंग कब होता है, अस्थमा और सीओपीडी में, लॉस ऑफ एपिटाइट, लॉस ऑफ वेट, नाइट चिल्स वगैरह होता है, तो वी कैन गो फॉर ट्यूबरकुलोसिस, एलर्जी, नेजल ऑब्स्ट्रक्शन, कंजेशन, ये राइनोसाइनसाइटिस की तरफ ले जाता है, डिप्सिया मतलब लॉस ऑफ एपिटाइट, हार्टबर्न, वाटर ब्रास, ये सब गर्ड में होता है। मेडिकेशंस यूज मैंने जैसे बताया, एसी इनहिबिटर्स अगर हम ले रहे हैं तब भी कफ हो सकता है। एंड ऑक्यूपेशन जैसे कि न्यूमोकोनियोसिस हो सकता है, मेनी डिजीजेस आर रिलेटेड टू ऑक्यूपेशन। फैमिली हिस्ट्री इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ट्यूबरकुलोसिस, लंग कैंसर, फाइब्रोसिस, अस्थमा। एंड सोशल हिस्ट्री इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट कि हम कहाँ पे रह रहे हैं, मतलब कोई क्राउडेड जगह में रह रहे हैं तो ट्यूबरकुलोसिस होने का चांसेस ज्यादा होता है। Now some characteristics feature of cough. कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर ऑफ कफ जो एकदम से पक्का बता सकता है कि क्या डिजीज है। जैसे लोअर निमोनिया में द कफ इज इनिशियली ड्राई, पहले ड्राई होता है एंड चेस्ट और ड्राई और चेस्ट पेन होता है, लेटर वो प्रोडक्टिव बन जाता है, लेटर वो फिर स्प्यूटम प्रोड्यूस करना शुरू करता है। अगर ये हो रहा है फर्स्ट में ड्राई है और चेस्ट पेन भी है और अगर लास्ट में प्रोडक्टिव हो रहा है तो वी कैन गो फॉर अजम्पशन ऑफ लोअर निमोनिया। और क्रोनिक ब्रोंकाइटिस में क्या होता है, प्रोडक्टिव कफ होता है, मतलब 1-2 साल की 3-3 महीने के लिए प्रोडक्टिव कफ होता है। सो अगर ऐसा वाला सिचुएशन आ रहा है तो वी कैन गो फॉर डायग्नोसिस ऑफ क्रोनिक ब्रोंकाइटिस। एंड ब्रोंकाइटिस में क्या होता है, कूपियस अमाउंट ऑफ फॉल स्मेलिंग कफ, मतलब कूपियस मतलब एक स्मॉल चाय पीने वाला कप जितना, इतना अमाउंट ऑफ फॉल स्मेलिंग, बहुत गंदा स्मेल वाला कफ बन रहा है। और जब हम सो रहे हैं तब अगर ज्यादा कफ बन रहा है तो वी कैन गो फॉर अजम्पशन ऑफ ब्रोंकाइटिस। Another is gastroesophageal reflux disorder, इसमें नॉन प्रोडक्टिव कफ होता है, चेस्ट पेन होता है, थोड़ा हार्टबर्न होता है, सो वी कैन गो फॉर GERD। अगर लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर हो रहा है तो वी कैन अंडरस्टैंड बाय कफ सुपाइन पोजीशन में ज्यादा कफ होता है, अगर सुपाइन पोजीशन में ज्यादा कफ हो रहा है तो वी कैन से इट्स लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर। और अगर हम कुछ AC वगैरह या एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम वगैरह ले रहे हैं तो नॉन प्रोडक्टिव कफ होगा, ज्यादा सीन इन ह्यूमन एंड कभी भी हो सकता है, लाइक इट डजंट हैव अ एक पैटर्न में नहीं होता है, कभी भी हो सकता है कफ। नाउ दिस वाज ऑल अबाउट कफ। नाउ आई एम जस्ट गोइंग टू शो केस प्रेजेंटेशन जिससे हम कफ के द्वारा एक डायग्नोसिस में जा सकते हैं। जैसे देयर वाज अ पेशेंट ऑफ 22 इयर्स ओल्ड, ही वाज अ मेल पेशेंट एंड ही वाज एडमिटेड इन द हॉस्पिटल। उसका चीफ कंप्लेंट क्या क्या था कि ही वाज सफरिंग फ्रॉम इंटरमिटेंट फीवर सिंस 1 मंथ, मतलब रात को फीवर हो रहा था एंड ही वाज नाइट स्वेट हो रहा था, वेट लॉस हो रहा था, प्रोडक्टिव कफ सिंस 1 वीक, मतलब स्प्यूटम भी आ रहा था एंड ही वाज सफरिंग फ्रॉम चेस्ट पेन टू। हिस्ट्री ऑफ प्रेजेंट इलनेस वाज डिस्निया, मतलब सांस लेने में मुश्किल हो रहा था और स्प्यूटम भी आ रहा था, फैटिग हो रहा था, वीकनेस हो रहा था। और पास्ट मेडिकल हिस्ट्री कुछ भी नहीं था पास्ट मेडिकल हिस्ट्री कुछ भी नहीं था। सो उसका पर्सनल हिस्ट्री में क्या था, ही वाज अ स्मोकर, यूज्ड टू टेक मिक्स्ड डाइट, ही वाज मैरिड एंड नॉन अल्कोहलिक। उसका हिस्ट्री में सिर्फ यही था कि ही वाज अ स्मोकर। ऑन फिजिकल एग्जामिनेशन इट वाज ऑब्जर्व दैट पेशेंट एकदम कॉन्शियस था, उसको कुछ ऐसा प्रॉब्लम नहीं दिखाई दे रहा था, पैरल नहीं था, जॉन्डिस नहीं था और फेब्राइल मतलब थोड़ा थोड़ा वो फीवरिश था, थोड़ा थोड़ा उसका बॉडी टेम्परेचर ज्यादा था। नॉर्मल एग्जामिनेशन वाज आल्सो लाइक एवरीथिंग वाज नॉर्मल, पल्स रेट, रेस्पिरेटरी रेट, CVS सब कुछ नॉर्मल था। टेम्परेचर वाज लिटिल बिट रिजन अप, CNS वाज आल्सो नॉर्मल। और रेस्पिरेटरी सिस्टम में जब हम परक्शन करते हैं तो थोड़ा सा डलनेस साउंड आ रहा था, सो ओनली द प्रॉब्लम वाज इन रेस्पिरेटरी सिस्टम। Lab investigation was also normal. Other tests, now the main test which were done for the diagnosis was chest radiography. In chest radiography, nodular infiltrates were seen in apical area of upper lobe of the left lung. मतलब लेफ्ट लंग के एपिकल एरिया में ऊपर के एरिया में थोड़ा थोड़ा सा पैचेस दिखाई दे रहे थे। और दूसरा ट्यूबरकुलिन स्किन टेस्ट वाज पॉजिटिव, इट इज आल्सो नोन एज मॉन्ट्स टेस्ट, जो हम स्किन में करते हैं और एक दिन के लिए रखते हैं, उसके बाद पता चलता है कि ट्यूबरकुलोसिस पॉजिटिव है या नहीं। सो दैट वाज आल्सो पॉजिटिव एंड स्प्यूटम स्पेयर में भी पॉजिटिव आया, ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया पॉजिटिव आया। सो हेंस द डायग्नोसिस वाज मेड दैट दैट पर्सन वाज सफरिंग फ्रॉम पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस एंड द मेडिकेशंस व्हिच वाज गिवन टू हिम वाज, ये सब पता है, डॉट्स जो कोर्स करते हैं ट्यूबरकुलोसिस के लिए, एंटी ट्यूबरकुलोसिस ड्रग, आइसोनियाजेट, रिफाम्पिन, पायराजिनामाइड, ethambutol, pyridoxine. So this was given him for the treatment. Now how we can manage cough in naturopathy? In naturopathy we can manage cough with the help of hot bath and chest pack. ये बहुत useful होता है for the treatment of cough. अगर
बहुत ज़्यादा कफ स्प्यूटम प्रोड्यूस हो रहा है तो वी शुड टेल द पेशेंट टू स्टॉप डाइट्स लाइक डेयरी प्रोडक्ट्स, मिल्क हो गया, कुछ भी ऐसा डेयरी प्रोडक्ट को स्टॉप करने के लिए बोलना चाहिए. एंड राइट डाइट इज ऑलवेज प्रीफर्ड फॉर द पेशेंट सफरिंग फ्रॉम कफ. In chromotherapy, we can give a half a cup of water filled with green bottle charged with sun rays chromotherapy में. And अगर बहुत ज़्यादा cough हो रहा है तो we can even give water which is charged by yellow bottle. For overcoming cough with sputum, that is wet cough, half a cup of water filled in yellow bottle dully charged with sun rays must be consumed immediately after food. In severe condition, we can also go for fasting. Fasting is very helpful in like serious coughing. Fasting on orange juice along with water till the severity gets reduced. Why orange juice? Because orange juice contains a lot amount of vitamin C, and vitamin C क्या है? It's a very good expectorant. वो मतलब excretory में बहुत help करता है. जो भी toxins है वो बहुत ज़्यादा excrete करता है. So vitamin C is in a huge amount in orange juice. So orange juice is very beneficial for cough. So like यहाँ पे लिखा है कैसे orange juice लेना चाहिए. Warm water enema is also very important because एक ऐसा होता है कि जब हमारा intestine में problem होता है, that time also cough is initiated. Like GERD अचानक से नहीं होता है ना, जब intestine में problem होता है तब acidity बनना शुरू होता है stomach में, उसके बाद GERD होता है. So warm water enema is also very important. Another is home remedies are normal like grapes का juice पिएंगे. अगर grapes का juice अगर हम grapes का जूस अगर हम रोज पिएंगे तो it can act as cough syrup. So grape juice are very important. Ginger juice mixed with honey is beneficial and can be consumed several times a day. Almond को soak करके अगर हम उसका skin peel करके खाएंगे, so this is also going to be very beneficial. And onion should be chopped fine and juice extracted from it. This juice is then mixed up with honey and kept for 4 to 5 hours. Onion का juice हम honey से mix करके खाएंगे तो ये बहुत अच्छा कफ सिरप का जैसा काम कर सकता है. Also onion juice, lemon and a cup of boiling water can also be used. और हाँ, जैसे ऑनियन, लेमन, सब हनी मिक्स करके हम एक अपना होम रेमेडियल कफ सिरप बना सकते हैं. Another is magnetotherapy. We can give both north pole and south pole by seeing the condition. अब कुछ इन्फ्लामेशन ज़्यादा हो रहा है तो we can go for the north pole. और अगर सिर्फ कंजेशन है, बहुत ज़्यादा कंजेशन है, ड्राई कफ है पर बहुत ज़्यादा कंजेशन है, so we can go for north pole so that हीट होके वो बाहर निकल सके. दूसरा for acupuncture, we can go for CD17, Trichoderma 17, large intestine 18 and lung meridian. So we can go for any points on lung meridian for treating cough. So,